नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल एंटरटेनमेंट ट्रेंड्स में बहुत बहुत स्वागत है। आज दिनों केरला में बाढ़ आया हुआ है। केरला दक्षिणी भारत का एक बहुत ही अच्छा स्टेट है। यह देखा जाए तो प्राकृतिक रूप से बहुत ही परिपूर्ण है। केरला में पर्यटक घूमने के लिए आए रहते हैं। केरला का मनोरम दृश्य केरला के मनोरम दृश्य के चलते पर्यटक यहाँ आते रहते हैं। लेकिन आज दिनों केरला प्राकृतिक का मार झेल रहा है। केरला में बहुत ही भयंकर बाढ़ आया हुआ है, जिसमें 9 ज़िले रेड अलर्ट पे हैं और 14 ज़िले में कॉलेज स्कूल बंद है। केवल राजधानी तिरुवनंतपुरम और कोक्कल को छोड़कर केरला में बाढ़ कोई नई घटना नहीं है। इससे पहले भी 16 अगस्त 2018 को आई थी, जिसमें से 483 लोगों की मृत्यु हो गई थी और 144 व्यक्ति गायब हो गए थे। और इस दिनों बाढ़ में अभी तक 34 लोगों की मौत हो चुकी है और अभी तक 22,000 लोग कैंप में रह रहे हैं। भारी बारिश के चलते सहायता पहुंचाने में बहुत दिक्कत आ रही है। हालांकि केंद्र सरकार ने पूरी सहायता की प्रयास कर रही है। राज्य सरकार भी अपने तरफ से पूरा प्रयास कर रही है सहायता पहुंचाने के लिए। उन्होंने केंद्र सरकार से उम्मीद की है सहायता के लिए और 13 एनडीआरएफ की टीमों की मांग की है सहायता पहुंचाने के लिए। केरला में पूरे यातायात का साधन बाधित हो गया है और कोचीन एयरपोर्ट रविवार तक के लिए बंद कर दिया गया है। यह एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। इससे बाध्य होने से बहुत ही दिक्कतें आई है। सारी फ्लाइटें को रद्द कर दी गई है। अब ये एयरपोर्ट रविवार के दोपहर के बाद ही खुल सकती है। इतनी बाढ़ आई है कि एक तले मकान तक पानी आ चुकी है, जिससे लोग अपना शरण ढूंढ रहे हैं। रोड कट चुकी है, जिससे लोग अपना दूसरे जगह से जा नहीं सकते हैं। और इस प्राकृतिक आपदा में हम लोगों को केरला के साथ होना चाहिए और हमें कुछ केरला के लिए डोनेट करना चाहिए।